एक छोटा सा कुत्ता था। नाम था टिकू। उसका जन्म सड़क पर हुआ था। खाने की तलाश में वो दिन भर इधर उधर भटकता। लोग उसे भगाते, मारते, लेकिन टिकू हार नहीं मानता। एक दिन एक लड़की ने उसे उठाकर घर ले गई। वहां उसे खाना, प्यार और एक नया जीवन मिला। धीरे धीरे टिकू मजबूत और समझदार बन गया। अब वो भी दूसरे बेसहारा कुत्तों की मदद करता है। टिकू की कहानी यही सिखाती है, प्यार और देखभाल से जिंदगी बदल सकती है।